हेलो दोस्तों, रिपेयरिंग रिलेटेड चैनल पर हम फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों आज फायर अलार्म सिस्टम के बारे में हम आज बात करेंगे। दोस्तों मेरे साथ बने रहिए, वीडियो एंड तो ज़रूर देखिए। दोस्तों देखिए, यहाँ देखिए हीट डिटेक्टर है, स्मोक हीट, ये हीट का वजह से इसमें अलार्म आता है। ये देखिए स्मोक डिटेक्टर, इसमें अगर घर का अंदर कुछ क्रोम वोम लगेगा तो वो आ जाएगा। और इसमें है कार्बन मोनोक्साइड डिटेक्टर, इसमें कार्बन की वजह से कुछ होगा तो वो अलार्म आएगा। इसमें देखिए मल्टी सेंसर डिटेक्टर, और ये मैनुअल कॉल पॉइंट, अगर आदमी इसमें टच करके अलार्म लेके आ सकता है। और दोस्तों देखिए, यहाँ देखिए ये डिटेक्टर जो है स्मोक डिटेक्टर का कैसा सिस्टम से बनाया हुआ है। ऐसे वो सांस जैसे आदमी लेता है इस तरह लेके वो कैप्चर कर लेता है हीट की वजह से, उसके बाद मेरा फायर आता है। ये देखिए फायर अलार्म का पैनल है, उस बाउ साइड लेफ्ट साइड में साउंडर है और सेंसर है, मॉड्यूल है, स्मोक डिटेक्टर है, ये सेंसर है, इसमें से फायर आया हुआ है इसलिए वो अलार्म आएगा साउंडर पर। और राइट साइड में जो इतना स्मोक के सेंसर है सब इस तरह लूपिंग कर किया जाता है। और ये देखिए जो लाइट स्कोर फोटोकेल माने फोटो का सिस्टम से कैप्चर करता है, उसके बाद अलार्म पैनल में आता है, उसके बाद ये पैनल से अलार्म साउंडर पर चला जाता है। दोस्तों देखिए फायर सिस्टम बहुत महत्वपूर्ण सिस्टम है, बहुत बढ़िया है। और यह देखिए ये पैनल है ऑप्टिकल हेड, अगर आप किचन में लगाएंगे ये सब पैनल और स्मोक डिटेक्टर साउंडर तो किचन में इस तरह काम करेगा। किचन से धुआं जो निकलता है या नीचे से ऊपर जा रहा है स्मोक में, उसमें से वही जो फायर का सीधा पैनल में आता है, पैनल से जाके साउंडर पर जो अलार्म आता है मेरा फायर का, इस तरह होता है। और यह देखिए जो पैनल है, यहाँ पर पैनल है इस तरह दिखाई दे रहा है पैनल, और दोनों साइड में एक हीटर है, स्मोक डिटेक्टर, और पैनल का जो सब पूरा ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर शो करेगा। आप अगर स्मोक डिटेक्टर कौन सा स्मोक डिटेक्टर से आ रहा है, फायर किस वजह से आ रहा है, इसमें शो आएगा, आपको देखने मिलेगा डिस्प्ले में। और यह देखिए लूपिंग किया हुआ है, यह इसका नाम है ब्रेक ग्लास, और इसका नाम है सेंसर का। और नीचे है स्मोक डिटेक्टर, ब्रेक ग्लास, और लेफ्ट साइड में आता है मेरा बेल, इसमें अलग आएगा, बेल आएगा और तुम्हारा साउंडर आएगा। ये देखिए यहाँ पे, और दूसरा सिस्टम से पैनल लगा हुआ है, ब्रेक ग्लास भी है और लूपिंग अलग अलग है, इस तरह आप लूपिंग करने का। और ब्रेक ग्लास भी ऊपर साइड में लगा देने का। ये पैनल का सिस्टम ही ऐसा है, इस तरह आप करना चाहोगे तो कर सकते। और यह देखिए एक लूप में 1 2 3 4 आता है यहाँ से, और बीच में एक मॉड्यूल होता है, मॉड्यूल से लूप होके सीधा इन जाके आउट आ गया, फिर जो साउंडर का केबल वो अलग है। और यह देखिए दो सिस्टम, यह ब्रेक ग्लास का है, ब्रेक ग्लास से जो मैनुअल ऐसा इस तरह आदमी करेगा तो वो फायर आएगा पैनल में। और राइट साइड में देखिए इस तरह ब्रेक ग्लास से फायर आता है, साउंडर भी लगा हुआ है। और यह देखिए क्लिनिक रिकॉर्डर ऑप्टिकल हीट, अगर किचन में लगाएंगे तो आप इस तरह लूपिंग कर सकते। ऐसे दिखाई दे रहा है, लेकिन आप घर में करेंगे तो अलग अलग थोड़ा दूर दूर का स्मोक डिटेक्टर लगाएंगे, कहाँ हीट है किचन है वहाँ पर, किचन का ऊपर आप लगा सकते हैं। और यह देखिए लूप किस तरह कर सकते। ये पैनल में एक बेल आता है, साउंडर आता है, ब्रेक ग्लास मॉड्यूल आता है, और ब्रेक ग्लास भी लगा सकते हैं आप, दोनों साइड में 2 मॉड्यूल आता है, और बीच में जो कोई ज़्यादा लगा सकते हैं पैनल में। ये देखिए ये सेंसर का है, अगर ये सेंसर से सीधा ये सेंसर में आ जाता है तो उसमें
पैनल में फायर आ जाता है, उसके बाद साउंड पैनल हो जाता है। वह केबल खींचने के लिए ज़रूरत नहीं, और अपने आप हो जाता है।